सो हेलो माय डियर सब्सक्राइबर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। तो भाई आपके पास कोई भी लैपटॉप हो, अभी तो मेरे पास है एशर का एस्पायर 7। एंड आपके पास कोई सा भी लैपटॉप हो एंड बार बार आप परेशान हो रहे हो, वो वीडियो सर्च करो यूट्यूब पे कि भाई लैपटॉप की साउंड क्वालिटी को कैसे बेटर करें। फ़िलहाल इसमें 2 डाउन ग्रिल स्पीकर दिए हुए हैं मेरे इस लैपटॉप में, लेकिन वो एक तरीके से कह लीजिए कि मीडियम है। बिल्कुल ना तो एकदम बूस्टेड साउंड है, ना तो बिल्कुल ही कम है। लेकिन कुछ लोग भाई कमेंट्स में कह रहे हैं कि उनके लैपटॉप में बिल्कुल भी दोस्तों एकदम लिटरली बहुत ही कम साउंड आ रही है। बिकॉज़ अगर घर पे ज़्यादा नॉइज़ वगैरह हो रही है तो वहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम होती है। तो भाई इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या है, कैसे हम इस चीज़ को सही कर सकते हैं? वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपको बता दूँ तो मेरा नाम है शनि, चैनल का नाम है बूटेक 0.1 एंड इस चैनल को दोस्तों आप सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि ऐसी टेक्निकल रिलेटेड वीडियोस हमेशा आती रहती हैं इस चैनल पर। तो भाई होता क्या है कि आपने कोई भी लैपटॉप ख़रीद लिया विदाउट, आपने अगर रिव्यू वगैरह अच्छे से नहीं देखा या फिर कुछ ऐसे टर्म एंड कंडीशन आ गए हैं कि आपको सेकंड हैंड ही बाई करना पड़ा है, फिर कुछ भी हो गया दोस्तों, आपने सही से ध्यान नहीं दिया एंड आपका जो लैपटॉप का दोस्तों स्पीकर है वो बहुत ही लो है, तो उसका भाई हम इलाज कैसे करेंगे? तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम यही जानने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पे आपको इसको ओपन कर लूँ एंड आप देख सकते हैं कि भाई ये वन हैंड से ओपन नहीं होता है, तो इसके लिए यहाँ पे आपको दोनों हाथ दोस्तों यूज करने पड़ेंगे। दोनों हाथ क्या बेसिकली, तो भाई ये कुछ इस तरीके से था। एंड जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे 2 डाउन ग्रिल स्पीकर, एक इधर की साइड में एंड एक इधर की साइड में है, ठीक। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे 2-2 स्पीकर लगे हुए हैं। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे ऑन वगैरह नहीं कर रहा हूँ ताकि लंबी वीडियो ना बने, छोटी वीडियो बन पाए। तो देखिए परमानेंट सोल्यूशन इसका ये है कि आपको एक एक्सटर्नल स्पीकर लेना पड़ेगा। अब स्पीकर कौन सा लेना पड़ेगा ये सब तो मैं अभी नहीं बता रहा। बेसिकली मैंने दोस्तों अपने लैपटॉप के लिए, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक स्पीकर लिया हुआ है एंड ये है भाई यूबान की तरफ से। इस पर भी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है एंड भाई काफ़ी कमाल की ये साउंड प्रोड्यूस करता है। ना तो वही लैपटॉप पे कोई यहाँ पे असर पड़ने वाला है इससे, यानी कि आप तेज़ करते हो तो लॉन्ग टर्म में ये ख़राब भी हो सकता है आपके लैपटॉप का स्पीकर। क्योंकि मैंने दोस्तों चेकआउट किया हुआ था तो इसके जब कोई ऐसी झनझनाहट वाली साउंड होती है म्यूज़िक, तो उसमें दोस्तों ये थोड़ा सा फटने लगता है साउंड। तो इस वजह से दोस्तों मैंने यहाँ पे 1000 रुपये का लगभग ये था, तो इसको यहाँ पे परचेज़ कर लिया हुआ था एंड यहाँ पे बस सॉल्यूशन हो गया भाई। क्योंकि दोस्तों मैं बताता हूँ नॉइज़ प्रॉब्लम आपको कब आती है, साउंड प्रॉब्लम। आप कोई मूवीज़ देख रहे हो, मूवी कहाँ पे देखोगे? और घर पे ही देखोगे या फिर दोस्त के यहाँ देखोगे? तो भाई घर में ही देखोगे ना, या फिर आउटडोर में आप कहीं पे भी देखोगे। वहाँ पे अगर आपको चाहिए तो आप एक छोटा सा कैरी कर सकते हैं बैग में, ऐसे लैपटॉप ले जाएंगे तो वैसे आप इसको भी ले जा सकते हैं। तो भाई मेरी तरफ से ये सजेशन रहा आपको कि आप एक मैंने तो यहाँ पे बड़ा सा लिया हुआ है क्योंकि ये यहाँ पे इसमें 2 सब वूफर्स दिए हुए हैं छोटे छोटे। ऑलमोस्ट मुझे अभी पूरा पता नहीं है, यहाँ पे 3-3 वाट के शायद 2 सब वूफर्स हैं और 5-5 वाट के दोस्तों 2 यहाँ पे और अलग से स्पीकर लगे हुए हैं इसमें। तो भाई ये रहा कुछ सॉल्यूशन इसका एंड आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। एंड इस स्पीकर पे दोस्तों रिलेटेड आपको चाहिए वीडियोस एंड क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत सारे मल्टी फंक्शनल है एंड कौन सा आपको परचेज़ करना चाहिए, कौन सा नहीं परचेज़ करना चाहिए, देखिए आपने अभी नेक्स्ट वीडियो तो आएगी और उसको तो आप ज़रूर चेकआउट करिएगा जब आएगी। आपने कोई भी स्पीकर बाई करना तो वहाँ पे आपको ऑक्स और ब्लूटूथ दोनों दोस्तों दिया होना चाहिए, क्योंकि मे बी ब्लूटूथ का फंक्शन अगर ना वर्क करे तो आप सीधे अपने लैपटॉप में दोस्तों जो 3.5 वाला दिया होता है ना, तो उससे आप कनेक्ट कर पाओ, ठीक। तो आज की इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करता हूँ। आई होप सो बहुत कुछ आपको यहाँ पे जानकारी मिली होगी। तो आप परेशान ना होइए, लैपटॉप को दोस्तों ओपन वगैरह मत करवाइएगा, सर्विस सेंटर वगैरह पे ले जाके कि स्पीकर ही चेंज करवा दें, ठीक। तो फालतू के चक्कर में मत पड़िए। आप कोई सा भी 500-1000 रुपये तक का कोई अच्छी सी कंपनी का एक स्पीकर परचेज़ कर लीजिए एंड भाई बस एकदम मस्त सा, चाहे सॉन्ग प्ले करिए, चाहे मूवीज़ देखिए, चाहे कुछ भी करिए। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। छोटा सा टारगेट रखते हैं दोस्तों 100 लाइक्स का। इस वीडियो पे दोस्तों 100 लाइक्स आ जाते हैं तो मैं बनाऊंगा इस साउंड से रिलेटेड वीडियो, इसकी दोस्तों अनबॉक्सिंग वाली। हालांकि अनबॉक्सिंग तो कर रखी है बट यहाँ पे हम एकदम फिर से इसको अनबॉक्स करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।